everyone. Like you know, there are lots of confusion. Where should you take the university in India or abroad? Yeah, the thought of the paper banana. Would you recommend other people to join RM Group of Education to be part of? Definitely, join RM Group of Education. Hello everyone, I'm Shyamal Shivam. I'm from Begusarai, Bihar, India. I came here pursuing my studies as a medical student here in Russia. I came here about 3 years ago. I'm currently in my third year of education. At first, when I was choosing the university, it was very hard. Like you know, there are lots of confusion. Where should you take the university, in India or abroad? Then my friend suggested me the idea of Kutch State Medical University. At first, I was hesitant, but I got the number of RM Group of Education from them, and they cleared all my doubts. I was confused a lot between different kinds of universities in Russia too, but I decided, and they helped me decide that Kutch State Medical University is the best for me. It is one of the most premier institutes here in Russia, and I'm very glad that I'm studying here. At first, there was lots of problems with my passport and everything, but RM Group of Education helped me a lot with that. Even while coming, there was a COVID time. I came in the COVID time, so even then they came to see me off at the airport. It was awesome. When I came here, obviously the first days were hard to find out where the university is, to where the hostel is, where are the other classrooms and everything. But slowly and slowly I got used to everything here. Right now, I'm currently staying in an apartment. Earlier I used to stay in a hostel. And now I cook my own food, I enjoy my life here, and it's a fun. You got study, you got fun, you got all the things which you need here. We just आए यूनिवर्सिटी से खाना ना खाया हाँ खा के आते थोड़ा फिर घर पे बनाऊंगा फिर हाँ हो गया पढ़ाई हो गया अच्छे से सारा क्लास हो गया कंप्लीट आप लोग ठीक हो घर पे We are in Russia right now and we are here with Shyamal, of course. And so, आज हम बात करेंगे Shyamal से actually live Russia में बैठ के कि उनका experience अभी तक का क्या रहा. So, hi Shyamal. Okay. So, आपको अभी firstly अभी at present अभी क्या situation है Russia में? Like सब लोग war को लेके बात कर रहे हैं. बहुत ज़्यादा war चल रहा है और Russia जाना safe नहीं है, ये नहीं है. You are living here. So, आपका उस पर क्या take है? एक्चुअली वॉर जो था वो इधर रशिया में नहीं था एंड हमारे डायरेक्टर्स जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं जो हम लोग इंडिया में प्रिंसिपल्स नहीं कहते हैं यहाँ पे उन्हें डायरेक्टर्स कहते हैं सो हर एक कंट्री के अलग डायरेक्टर्स हैं जहाँ इंडिया के डायरेक्टर्स हैं और मलेशिया के और उन सब के एक मेन डायरेक्टर हैं बट इज ऑल्सो अ मेम्बर ऑफ द पार्लियामेंट सो द थिंग इज़ कि उनको सारी इन्फॉर्मेशन तो आती ही है सो अगर कभी कुछ हो भी सो ही विल बी द फर्स्ट टू लेट अस नो एंड ही वॉज द हिमसेल्फ टेलिंग दैट कि रशिया इज सेफ एंड कुछ स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी विल डेफिनेटली बी सेफ फॉर यू
एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, सो जैसे कि मैंने बच्चों से इंटरेक्शन किया, पेरेंट्स से इंटरेक्शन किया, तो सबके ऐसे सवाल थे कि वहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा है और विल आर किड्स बी एबल टू सर्वाइव दैट ठंड. और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा है, मुझे इतना कोल्ड नहीं लगा है, आई कैन सी यहाँ पर सब जगह सेंट्रलाइज हीटर्स हैं. सो ऐसा कुछ होता है लाइक बाय द टाइम बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है कि इट्स हार्ड टू सर्वाइव? एक्चुअली द थिंग इज कि यहाँ पे विंटर्स मेनली फरवरी जनवरी के टाइम पे आती है, बट स्टिल दैट्स माइनस 10, बस सुनने में ऐसा लगता है डरावना, बट इट्स नथिंग. हमारे रूम में सभी जगह पे हीटर्स है, पीछे भी हीटर है, देखो हम लोग अभी हाफ टी शर्ट्स में हैं एंड अभी नवंबर का मंथ है, बट स्टिल बाहर में उतनी ज़्यादा ठंड नहीं है. सो ठंड इज नॉट एन इश्यू. ऊपर से कुछ थोड़ा साउथ है तो यहाँ पे ज़्यादा ठंड होती भी. सो अभी तक आपके इसमें आपने क्या सबसे ज़्यादा डिफिकल्टीज फेस करी है यहाँ पे रहने में? यहाँ पे आने पे दो डिफिकल्टीज मेन हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल इज लैंग्वेज एंड सेकेंड इज फूड. दीज आर द टू मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच यू हैव टू मैनेज, बिकॉज लैंग्वेज इशू तो होगा ही, क्योंकि आपको नॉर्मल चीज़ें हेलो हाय थैंक यू सॉरी ये सब चीज़ें घर से जानना होगा एंड यहाँ आपको रशियन पढ़ाते हैं, सो दैट विल बी ईजी. सेकेंडली फॉर फूड, मसाले घर से लाने चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली इन्ग्रीडियंट्स तो सारे मिलते हैं यहाँ पे, बट मसाले में थोड़ी दिक्कत होती है. And apart from that, आप क्या एक सलाह देंगे एज अ सीनियर स्टूडेंट्स के लिए? एंड हाँ, इससे सीनियर से मुझे याद आया कि सब लोग बोलते हैं बहुत रैगिंग तो नहीं होती इंडिया के स्टूडेंट्स को, सबसे मेन ये रहता है रैगिंग तो नहीं होती, तो रैगिंग को लेके आपके क्या पॉइंट है? एक्चुअली यहाँ पे कोई वैसी रैगिंग वाली कोई इशू नहीं है, हमारे सीनियर्स बहुत हेल्पफुल हैं, फर्स्ट डेज पे आपको हेल्प भी करते हैं, सो रैगिंग इज नॉट एन इशू. ओके, इवन आई सॉ, मतलब हमने देखा आते ही like we reached here at 11 at the night, so India ke hisab se it was around 1:30 to am, and usme seniors wahan pe line laga ke khade hue the hamare intezar mein, and they took their bags, jitne bhi naye bacche aaye unka bags lekar gaye, unko sabko settle kara, and even today we were at the university aur matlab sab seniors lage pade the kaam karne mein. So please aisa mat soche ki seniors yahan pe lagging karte, everyone is very helpful. Okay, सो शामिल, ओके, सो लास्ट फ्यू वर्ड्स एज अ सीनियर, आपको आप क्या कहेंगे स्टूडेंट्स के लिए? मैं बस यही कहूँगा कि नर्वस ना हो, बिकॉज कुछ बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है आपके एजुकेशनल करियर्स और ड्रीम्स को परस्यू करने के लिए. सो जस्ट बी फ्री, टेंशन फ्री एंड फोकस ऑन योर स्टडीज, थोड़ा फन भी करो, पढ़ाई भी करो, इट विल बी टोटली ऑसम. तो शामिल, आपकी ये जर्नी किस तरह से स्टार्ट हुई, लाइक हाउ डिड योर जर्नी स्टार्टेड टू कम टू ऑल द वे रशिया, कैसे क्या हुआ, जस्ट थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखिए उसका. एक्चुअली रियल बताओ तो मोबाइल पे ऐसे मैसेजेस आते हैं फेक, जो आपको स्कैम करते हैं, इस यूनिवर्सिटी में इतने लाख में आपका हो जाएगा. मैंने सोचा कि चलो एक बार ज़रा वो ही देख लेते हैं, एंड वहाँ पर से तो बहुत ख़राब एक्सपीरियंस रहा मेरा. देन आई कॉन्टैक्टेड माई फ्रेंड्स एंड उन्हें वहाँ पर से मुझे आर एम ग्रुप ऑफ एजुकेशन का नंबर मिला, एंड ऑब्वियसली एक स्टूडेंट ऑलरेडी थी जो कज़ान फेडरल में पढ़ रही थी, सो इट वॉज लाइक येस दे आर ट्रस्टेबल, एंड फ्रॉम देयर द जर्नी स्टार्टेड. आई कॉल देम एंड दे पिक्ड अप द फोन एंड दे एक्सप्लेन मी एवरीथिंग एंड इट टुक लाइक 1 hour और सो, बट दे एक्सप्लेन एवरीथिंग. आर यू स्टिल इन कॉन्टैक्ट विद देम? एक्चुअली येस, कभी कभार मुझे ज़रूरत हो जाती है कुछ सामान की, जैसे कि कुछ मेडिसिन मुझे पता है कि इंडिया में अच्छी मिलती है, सो आई कॉन्टैक्ट आर एम ग्रुप एंड दे सेंड मी द मेडिसिन. अगर कुछ और भी सामान की ज़रूरत है दे सेंड मी. आफ्टर दैट कुछ भी यहाँ पर दिक्कत होती है, लाइक मुझे हॉस्टल में थोड़ी बहुत दिक्कत थी एंड दे सॉल्व इट, दे सॉल्व एवरीथिंग फॉर मी. सो इट वॉज लाइक दे स्टिल आस्क मी कि हाउ आर यू. या ओके, सो इसके अलावा लाइक वुड यू रिकमेंड other people to join RM group of education, to be a part of RM family? Definitely yes, definitely choose RM group of education.